कफ सिरप मामले में लगातार एक्शन हो रहे हैं, लेकिन अगर एक्शन समय पर हो तो बहुत अच्छा होता है, लेकिन अब समय बीत गया है। बुलेटिन में सबसे पहले बात इसी की कर लेते हैं और पूरा अपडेट आपको बताते हैं। छिंदवाड़ा कफ सिरप पीने से बच्चों के मौत के मामले में अपडेट यह है कि छिंदवाड़ा के सिविल सर्जन डॉक्टर नरेश को हटा दिया गया है। नरेश गुन्नारे को हटा दिया गया है। नए सिविल सर्जन डॉक्टर सुशील दुबे बनाए गए। नरेश को हटाया गया और अब सुशील दुबे सिविल सर्जन बनाए गए हैं। डेप्यूटी सीएम राजेंद्र शुक्ला के निर्देश पर यह कार्रवाई हुई है और वो लेटर देखिए आप। ये डेप्यूटी सीएम राजेंद्र शुक्ला जो कि स्वास्थ्य मंत्री भी हैं, ये उनका लेटर है। सिविल सर्जन को हटा दिया उन्होंने। बड़ी देर कर दी यहां तक आते आते, चूंकि मुख्यमंत्री दौरा कर चुके, पीसीसी चीफ दौरा कर चुके और स्वास्थ्य मंत्री अब लेटर जारी कर रहे हैं। डेप्यूटी सीएम राजेंद्र शुक्ला के निर्देश पर कार्रवाई ये हुई है कि सिविल सर्जन डॉक्टर नरेश गुन्नारे को हटा दिया गया है।